बच्चे क्लास में ना आई साउंड पढ़ेंगे, ठीक है। ई साउंड हो गया है आप लोगों का, ए भी हो गया है, आई पढ़ेंगे, ठीक है। आई का बहुत आसान है। आई डी, इड, इन, इप, आई पी इप, आई टी इट, आई एल ईड हुआ। आई डी ई क्या बोलोगे? आइट, आइट बोलोगे, आइट। आई ड, आइट हुआ, आइंट। सॉरी, इसको आइट बोलोगे, आइट हुआ। और इसको क्या बोलोगे? आइल, आइल। इन, सॉरी, आइंड, आइंड। इन, इंक, इंक हुआ। फिर इंग, इंग, इग, इग, आई सी, अच्छा आई जी, इग। और ये आइज, आइज, आइज। चलो पढ़ते भैया। आई जी, इग, इग। ई ग, इग। ब, इग, बिग। ड, इग, डिग। फ, इग, फिग। म, इग, मिग। ब, इग, बिग। ट्राइट। ओके, नेक्स्ट आई सी ई, आइस। इसको ट्राई करना, ठीक है। आइस, आइस। ड, आइस, डाइस। ये आई सी ई, आइस। म, आइस, माइस। न, आइस, नाइस। र, आइस, राइस। बच्चों नेक्स्ट आई डी क्या होता है? इड, इड। ड, इड, डिड। सॉरी, ये ब है, ब, इड, बेड। ड, इड, डिड। ह, इड, हिड। क, इड, किड। र, इड, रीड। स्ल, स्ल, ईड, स्लीड। नेक्स्ट बच्चों आई एन, इन, इन, इन। हाँ, ब, इन, बिन। फ, इन, फिन। स, इन, शिन। ट, इन, टिन। व, इन, विन। च, इन, चिन। श, इन, शिन। स्क, स्क, इन, स्किन। इसको च साउंड करोगे, सी एच को, एस को, एस एच को श, और एस को सौ बोलते हैं, के को क, स्क, स्क, इन, स्किन। एस को स, पी को प, स्प, स्प, इन, स्पिन। खुद ट्राई करो, बहुत आसान है, ठीक है। आई पी बच्चों, इप, इप। ड, इप, डिप। ह, इप, हिप। ल, इप, लिप। न, इप, निप। टी को ट, आर को र, ट्र, ट्र, इप, ट्रिप। प, इप, पिप। र, इप, रिप। स, इप, सिप। ट, इप, टिप। वाह। ज, इप, जिप। च, इप, चिप। क्ल, इप, क्लिप। बच्चों ये वाला बहुत आसान है, आप लोग खुद ट्राई कर सकते हो। ये वाला दो को मिला के हैं, ड और र, ड्र, ड्र, इप, ड्रिप। फ्लॉ, इप, फ्लिप को ट्राई कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट आई टी, इट पे जाते हैं, ठीक है। रुको, आई टी बच्चों, इट, इट, इट। ब, इट, बिट। फ, ईट, फीट। ह, एच को ह बोलते हैं ना, ह, इट, हिट। के को बच्चों क, इट, किट। एल को ल, ल, इट, लिट। पी को प, इट, पिट। एस को स, इट, सिट। व, इट, विट। स्क, स्क, इट, स्किट। स्प, इट, स्पिट, ठीक है। बच्चों आई एल एल, इल। ब, इल, बिल। ड, इल, डिल। क, इल, किल। म, इल, मिल। प, इल, पिल। श, इल, शिल। व, इल, विल। ड्र, ड्र, इल, ड्रिल। स्प, इल, स्पिल को ट्राई करना, ठीक है, ये दो। फिर नेक्स्ट जाते हैं आइड, आइड। ब, आइड, बाइड। ह, आइड, हाइड। र, आइड। ये आई डी ई को मैं आइड बोल रहा हूँ, ठीक है, आइड। एस को स, आइड, साइड। ट, आइड, टाइड। व, आइड, वाइड। ग्ल, ग्ल, आइड, ग्लाइड। ट्राई करो बच्चों। चलो बच्चों नेक्स्ट पढ़ोगे आई जी एस टी, इसको क्या बोलोगे? आइट, आइट हुआ। फ्लॉ, फ, आइट, फाइट। ल, आइट, लाइट। म, आइट, माइट। र, आइट, राइट। स, आइट, साइट। ट, आइट, टाइट। न, आइट, नाइट। अभी आई एल ई, आइल, आइल, आइल। क्या हुआ? आइल है वो। फ, आइल, फाइल। म, आइल, माइल। प, आइल, पाइल। स्म, स्म, आइल, स्माइल। ट्राई करो, ये वाला इजी है। आई एन डी, एंड, एंड। ब, इंड। इसको क्या बोलोगे? आइंड, आइंड
आइंड, बॉइंड बाइंड, फॉइंड फाइंड, कॉइंड काइंड, ब्लाइंड ब्लाइंड, ग्रॉइंड ग्राइंड, मॉइंड। चलो बच्चों, INE आइन आइन, डॉइन डाइन, फॉइन फाइन, लॉइन लाइन, मॉइन माइन, नॉइन नाइन, पॉइन पाइन, शॉइन शाइन, स्पॉइन स्पाइन। ठीक है। INK क्या होगा? इंक इंक, लॉ इंक लिंक, पॉ इंक पिंक, रॉ इंक रिंक, सॉ इंक सिंक, ब्लॉ इंक ब्लिंक, ड्रॉ इंक ड्रिंक। को ट्राई करो, बहुत आसान है। ठीक है। ING इंग इंग, कॉ इंग किंग, सॉ इंग सिंग, वॉ इंग विंग, क्लॉ इंग क्लिंग, फ्लॉ इंग फ्लिंग, ब्रॉ इंग ब्रिंग। ये तीनों को ट्राई करना है। चलो अब ये काम करो, सॉरी स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों। ठीक है। घर में मम्मी को बोलना डिक्टेट कर देंगी, तुम लोग लिख लेना। ठीक है। चलो इस तरह आपका आई का भी हो गया ख़त्म। अभी और 2 तो बचा, जल्दी जल्दी ख़त्म कर देंगे, फिर स्टोरीज पढ़ेंगे।